जय हिंद साथियों। जब जब किसी के पास ताकत आई है, दुरुपयोग हुआ है उसका, लेकिन उस दुरुपयोग करने वाले को क्या कभी दंड मिला? नहीं। लोग चिल्लाते रहे लेकिन कोई दंड का विधान नहीं हुआ। फेक केसेस आपके ऊपर होते रहे, पुरुष मरते रहे, पुरुषों का शोषण होता रहा। अब वो समय चला गया जब नारी का शोषण बचाओ। अब समय है पुरुष के शोषण को बचाओ। पुरुष की माताओं, पुरुष की बहनों का, पुरुष के बुजुर्गों का शोषण होने से बचाइए। जब कोई लड़की का केस पकड़ा जाता है कि ये झूठा केस था, क्या कभी उसके ऊपर कोई कमेटी बैठी? क्या कभी उस लड़की को दंड मिला या मात्र क्षमा करके छोड़ दिया गया? उसको क्षमा करके छोड़ा गया। जगह जगह स्लोगन लिखे आते हैं, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ। क्या इसलिए पढ़ाया जाता है कि बेटियां अपने ससुराल पर अपनी ताकत का नाजायज इस्तेमाल करें, पूरे परिवार को दबाने के लिए, अपनी हुकूमत चलाने के लिए? माँ के घर में इनको रोटी बनानी नहीं आती, ससुराल के ऊपर एलिगेशन लगाते हैं हमें रोटी खाने को नहीं दी। अरे पका लो खा लो, तुम्हारी सास पका के देगी क्या? उठाओ आटा और पानी में गूंथो और खा लो। जिन जिन बच्चों पर केस होते हैं, मैं सबसे पहले उन बच्चों को ये बताना चाहता हूँ, जब आप पर केस होते हैं, जो पुलिस की जानकारी जो लेते हैं आईओ वुमेन सेल्स के, वो आपकी पूरी जानकारी लेते हैं। आप सीधा सीधा 2 शब्दों में बात करिए कि आप इसकी इन्वेस्टिगेशन कीजिए, जो मुझ पर इल्ज़ाम लगाए गए हैं क्या ये तथ्य सही है। इसीलिए ये कमेटी बनाई गई है वुमेन सेल की। लेकिन वो क्या करते हैं, वहीं बैठे बैठे आपसे 500 सवाल करेंगे, 500 सवाल लड़की से करेंगे और आपके ऊपर एफआईआर दर्ज हो जाती है। जब आपके ऊपर एफआईआर दर्ज होती है, आप भागते हैं, घबराते हैं, अब क्या होगा? कुछ नहीं होगा। मैं बताता हूं क्या करना है आपको। आपको एफआईआर होते ही सबसे पहले उस एफआईआर के अगेंस्ट आपने एसीपी, डीसीपी, कमिश्नर ऑफ पुलिस, होम मिनिस्ट्री, इन सबको लेटर देना है कि ये जो जांच है, जो हमारे ऊपर एफआईआर की गई है, बिना जांच के की गई है। दूसरा, जब आपके माता पिता का नाम बीच में दाखिल होता है तो ह्यूमन्स राइट में एक लेटर डालिए कि ये सीनियर सिटीजन को प्रताड़ना दी जा रही है, अननेसेसरी कानून का दुरुपयोग करते हुए। मानवाधिकार को भी पत्थर लिखिए। इससे उन पर से दबाव आईओ पर आएगा कि आप कार्य कीजिए, ढंग से कीजिए, उनको काम करना पड़ेगा। बैठे बैठे वहां काम नहीं होगा। ये उठ के काम करने के मारे, जांच करने के मारे वहां बैठे बैठे ही अपना केस बना करके आगे एफआईआर कर देते हैं। आप जरूर ये एक्शन लीजिए। अगर आपके माता पिता के बरखिलाफ हुआ है तो आप ह्यूमन सेल में जाइए, जहां ह्यूमन राइट में, मानवाधिकार में आपके बरखिलाफ हुआ है। आप एसीपी, डीसीपी, कमिश्नर ऑफ पुलिस, होम मिनिस्ट्री को एक लेटर सबको दीजिए कि ये जो एफआईआर मुझ पर की गई है बिना तहकीकात के की गई है। अगर आप पे झूठा केस हुआ है तो आप ये कदम जरूर उठाएं। आप कदम ने उठाने की बजाय भागना शुरू करते हैं वकीलों के पास। वकील आपको बेल की देते हैं सलाह, एंटीसिपेटरी बेल के अलग पैसे खाएंगे, रेगुलर बेल के अलग खाएंगे, आपको बचने के तरीके बताएंगे, लेकिन आपको हमला करने का तरीका नहीं बताएंगे। हमला यही है, सबसे पहले आपका जो कागज है, जो आपकी एफआईआर है, सबसे पहले आपके ऊपर हमला होता है आईओ का, जिसने आपके बरखिलाफ बिना जांच के एफआईआर दाखिल की होती है, खाली लड़की के बयान लेकर के। वो आप अवश्य करें। ये 498A और ये जो दूसरे तीसरे इन्होंने आपके ऊपर केस किए होते हैं ना, बिना जांच के आपके ऊपर ठप्पा लग जाता है और आप घबरा के भागते हैं और फंसते चले जाते हैं इस मकड़ जाल में। बिल्कुल ऐसा मत करें, आप बाकायदा उनको भी इन्वॉल्व कीजिए। मैं जब तक, हालांकि कहते हैं कुछ लोग अपने लिए काम करते हैं, अपने लिए तो हर आदमी काम करता है,
समाज के लिए मैं काम कर रहा हूँ, समाज के लिए ही करता रहूँगा। मैं एक सामाजिक व्यक्ति हूँ और समाज में ये जो शोषण हो रहा है, ये जो पुरुष जाति का बहुत भयानक शोषण, उन महिलाओं का भी शोषण हो रहा है, जो माएँ और बहनें हैं, भाभियाँ हैं, उनका शोषण हो रहा है। इस कानून की वजह से मैं कहूँगा, मैं शोषण के बरखिलाफ आवाज़ उठाता रहूँगा जब तक जीवित हूँ। ये आवाज़ बुलंद है, बुलंद रहेगी, बुलंद ही होगी। सिर्फ मृत्यु ही इस आवाज़ को बंद कर सकती है। मेरे को बहुत से बच्चे फ़ोन करते हैं, मैं सबके फ़ोन उठाता हूँ। मेरा फ़ोन सुनने का समय होता है 11 बजे से लेकर के शाम 6 बजे तक, और मैं दिन में सैकड़ों फ़ोन सुनता हूँ, सबकी बात सुनता हूँ, बल्कि मेरा गला भी बैठ जाता है। लेकिन मैं किसी को निराश नहीं करता, किसी को डाँटता या दुत्कारता नहीं हूँ कि मेरा दिमाग मत खराब करिए। मैं किसी के आगे हाथ भी नहीं फैलाता कि मुझे खाना खाना है, मुझे पैसे दीजिए। ये फ्री की सेवा आपके लिए कर रहा हूँ। कोई नहीं जानता कि मैं ये सारा दिन ये जो बच्चों के सवालों के जवाब देता हूँ या बच्चों को मार्ग दिखाता हूँ, किसी शख्स ने नहीं पूछता कि बाबा आप अपना खर्चा कैसे करते होंगे, जब आप सारा दिन बच्चों के बारे में सोचते हैं। मुझे परमात्मा की बड़ी कृपा है, मुझे कोई परेशानी नहीं है। मैं आप उन बच्चों के साथ हूँ जो पीड़ित हैं, उनके साथ था, उनके साथ हूँ और उनके साथ रहूँगा। बस आप एक काम कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि आपको आने वाले समय में मेरी नई वीडियो मिले और आप गुमराह होने से बचें। ये एक भय है, ये डर है और कुछ नहीं है। सिर्फ आप डर से, आपको लोग डराते हैं, आप फिर इधर-उधर भाग करके अपनी सेफ्टी के लिए अगेंस्ट केस करते हैं और उन केसों में फिर एक के बाद एक आप उलझते चले जाते हैं। उलझने की ज़रूरत नहीं है। पहले आपका पहले स्टेप पर ही पकड़ लीजिए कि आपके ऊपर बिना सुनवाई के केस हुआ है। वहीं से आप गर्दन नाप लीजिए झूठ की। यकीन जानिए, आप जीतेंगे। बालक जब जो बच्चा मेरे पास आ गया, बाबू जिसका फ़ोन आ गया, यकीन जानिए वो मरेगा नहीं, लड़ेगा झूठ के खिलाफ, सत्य को जीत के लाएगा। जय हिंद।